बाग यतीमा रोवे ते कुल लावे जे होवे अज उमर प्यारा ते मैं रोंदे नो गल लावे नौजवानों अज मैं फलस्ती दी हालत दर्ज कर लगा नौजवान मुसलमान बंबारियां मुसलमान जिदे वाल चेहरा करके मदीने आने तक 18 महीने मेरे नबी मुंह करके सजदे करते रहे ओ शहर फलस्तीन जिनू शहर ओलंपिया किया जाता है जिनू नबिया का शहर किया जाता है जिथे नबिया दिया कबर मीदार फलस्तीन जिदे बारे अल्लाह ने कुरान च फरमाया अल्लाह इबारत फरमाया ओ मस्जिद इर्द गिर्द अल्लाह दिया रहमतां ते बरकतां हर मस्जिद के अंदर बरकतां उस मस्जिद के बाहर भी बरकतां ने अर्ज की अल्लाह हर मस्जिद के अंदर बरकतां ओदे बाहर क्यों बरकतां ने फरमाया क्योंकि बाहर नबियां दियां कबरां करीब हजरत मरियम ने हजरत ईसा अलैह सलाम नु जन्म दिता ए ओ बैतुल मस्जिद ते मकसद मस्जिद अक्सा है किन्ने दीन आसमान ते आए हर आसमान ते आने वाले दीन दे अंदर एक बड़ा अजीब जिहा मुकाम सर यहूदियां दा भी किबला ईसाइयां दा भी किबला मुसलमानां दा भी किबला है पर इहदे असल वारिस मुसलमान ने क्योंकि मुसलमान सारे नबियां नूं मनदे ने सारे नबियां दे वारिस ने यहूदी ईसाइयां नूं नहीं मनदे ईसाइयां नूं हजरत ईसा दे नौजवान हजरत ईसा नूं यहूदी नहीं मनदे ईसाई यहूदियां दे नबियां नूं नहीं मनदे मुसलमान यहूदियां दे नबियां नूं भी मनदे ईसाइयां दे ईसा नबी नूं भी मनदे पता चलिया नबियां दे असल वारस ते मुसलमान ने मस्जिद अक्सा ते बैतुल मक़द्दस दे असल वारस ते मुसलमान ने الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا يغجر ما بقوم حتى يغجروا ما بأنفسهم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز نال پڑھی صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ او
وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين اللہ رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافع روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار بدحا سرور کائنات فخر موجودات و باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم بعد انتہائی واجب القدر واجب الاحترام موجود محترم حاضرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قرآن مجید فرقان حمید دی آیت مبارکہ دا ایک جز تلاوت کرنے دا شرف حاصل کیتا اس آیت مبارکہ دے حصے دے اندر اللہ رب العزت نے اپنی فطرت کاملہ دا ایک بہت بڑا اصول ارشاد فرمایا ارشاد فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم فرمایا کہ بے شک اللہ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا حتی یغیر ما بانفسہم جب تک قوم اپنی حالت آپ نہ بدلنا چاہے اللہ رب العزت دی قدرت کاملہ تے او دی فطرت دے کچھ قانون تے اصول تے ضابطے نے پروردگار عالم دی قدرت دا قانون کائنات عالم دا اے سارا دستور ایک ضابطے تے تحت چل رہا ہے تو سکت غور کیتا ہوئے کہ سورج صبح طلوع ہوندا ہے تے شام نو غروب ہو جاتا ہے چن شام نو طلوع ہوندا ہے صبح غروب ہو جاتا ہے کدے کسی نے نہیں ویکھیا کہ سورج مغرب ول طلوع ہویا ہوئے یا مغرب ول طلوع ہو کے مشرق چ غروب ہوئے کدے کسی نے نہیں ویکھیا کہ سورج رات نو طلوع ہوئے تے چن دن نو طلوع ہوئے اللہ رب العزت دی قدرت کاملہ دے کچھ قانون نے کچھ اصول نے او ازل تو لے کے اب تک ہمیشہ اس طرح چلن دے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا بلن تجد لسنت اللہ تبدیلا فرمایا اللہ دی سنت اللہ دی فطرت کدے نہیں بدلدی سردیاں دے موسم وچ سردی آندی اے تے گرمیاں دے موسم وچ گرمی آندی اے کدے کسی نے نہیں ویکھیا کہ پاکستان دے اندر جون تے جولائی تے اگست دے مہینے وچ سردی آ جائے دھند آ جائے برفباری ہو جائے اور کدے کسی نے نہیں ویکھیا کہ دسمبر جنوری فروری سردی دے دنہ دے اندر گرمی آ جائے کہ قدرت کاملہ دا قانون تے ضابطہ ہے بہار وچ پھل کھلدے نے خزاں وچ درخت سک جاندے نے اے قدرت دا قانون ہے اسی طرح اللہ رب العزت نے عزت تے ذلت دا بھی ایک قانون بنائے کہ اللہ عزت کنہاں نوں دیندا ہے تے رب ذلیل کنہاں نوں کردا ہے قانون اللہ کریم نے اس آیت مبارکہ دے حصے دے اندر بیان فرمایا ہے اللہ نے ارشاد فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم پروردگار نے فرمایا کہ رب اس قوم اس قبیلے اس امت کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ آپ اپنی حالت نہ بدلنا چاہے میں اج دا خطبہ جمعۃ المبارک حالات حاضرہ دے مطابق اسرائیل اور فلسطین دے حالات دے واقعات دے امت مسلمہ دے حالات دے تے اور حالات حاضرہ تے آپا باب نو عرض کرنا چاہنا
मैं आज अपनी ते तुहाडी दुख दी रग ते उते हाथ रखना चाहना, आज मैं नबज़ ते हाथ रखना चाहना कि आज उम्मत मुसलमान अगर पिछड़ी फलस्तीन दे अंदर, कश्मीर दे अंदर, बर्मा दे अंदर, पूरी दुनिया दे अंदर अगर देखा जावे तो असी कसीर होने दे बावजूद कलील लोगों को लुपिस रहे हो दी वजह की है। अल्लाह ने कुरान मजीद दे अंदर कानून मुरत्तब फरमा देता, परवरदिगार ने इरशाद फरमाया मैं तुहाडी मदद भी करांगा, इबी इरशाद फरमाया वला तहिनु वला तहजनु व अंतुमुल आलून इन कुंतुम मुमिनीन, फरमाया ना ते गम करो ना खौफ खाओ व अंतुमुल आलून तुसी ही कामयाब होवोगे, जित तुहाडी होवेगी मगर शर्त एक है, वो शर्त की है, अल्लाह ने फरमाया इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुसी मोमिन हो, तवज्जो है मेरे वल, हो सकता है आज मैं तुहाडी ओ जड़ी समाज दी हिस्से ओदी तस्कीन ते ना कर सका, मगर आज मैं अपना पैगाम अपना दर्द दिल मैं तुहाडे तक पहुंचाना चाहना। इसराइल रोजाना फलस्तीन पे हमला कर रहे, आज जुमातुल मुबारक है और पाकिस्तान के अंदर सरकारी सतह पे आज दा दिन यौमुल कुदस कुदस दे तौर पे मनाया जा रहा है कि आज फलस्तीन दा दिन है, आज मस्जिद अक्सा दा दिन है। मैं इस हवाले नाल उम्मत मुसलमान दे नाल एक पैगाम अर्ज करना चाहना, अपना फर्ज मिंबर रसूल पे बैठन दा हक अदा करना चाहना। अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि वला तहनु वला तहजनु व अंतुमुल आलून इन कुंतुम मुमिनीन, जब मुसलमान दे उते जंगे उहद दे अंदर हालात थोड़े ना साजगार होए ना ते मुसलमान घबरा गए, सहाबा घबरा गए, अल्लाह ने फरमाया कि तुसी क्यों घबरा रहे हो, उहद तो पहले बदर की जंग हुई थे, बदर च काफिर हार के चले गए ते ओ नहीं घबराए, उन्हें मैदान उहद दोबारा सजा लिया, तुसी मोमिन होके क्यों घबरा रहे हो, अल्लाह फरमाया वला तहिनु वला तहजनु व अंतुमुल आलून इन कुंतुम मुमिनीन, ना घबराओ ते ना खौफ खाओ, तुसी कामयाब होवोगे मगर शर्त दे जे तुसी मोमिन हो। आज अगर असी मुसलमान शिकस्त खा रहे हैं कुफर दे कोलों तो उदी वजह की है, यार 80 लाख यहूदी, अगर दुनिया के नक्शे ते इसराइल नु तलाश करना शुरू किया जावे तो इतना छोटा जा इसराइल है कि दूरबीन नाल वेखना जावे तो फिर देखा जाएगा, इतना छोटा सारा इसराइल, 80 लाख यहूदी ते 1.5 अरब मुसलमान, 80 लाख वो थोड़े जे यहूदी 1.5 अरब मुसलमानों नु फलोमन नहीं दे रहे। को दौर सी जब मुसलमान ऐसी ताकत सी कि रोम फारस ईरान जैसियां आलमी ताकत मुसलमानों को खौफ खांदियां सन। आज इसराइल वर्गा छोटा जा दरिंदा मुसलमान को डरता नहीं, ओदी वजह की है। आज असा खुतबा जुमातुल मुबारक च ओ वजह भी तलाश करनी है ते ओदा इलाज भी तलाश करना है। अल्लाह ने कुरान मजीद च उसूल बना दिता, फरमाया मैं उस कौम की हालत नहीं बदलता, हालांकि रब कुदरत रख दे, ओदे कुदरत दे उसूल ने रब अपने अपनियां सुन्नतां विच अपने उसूलां च तब्दीली नहीं करदा, फरमाया वलन तजिद लि सुन्नतिल्लाह की तब्दीला। अल्लाह ने उसूल बना दिता कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का, जेड़ी कौम आप ही अपनी हालत ना बदलना चाहे, अल्लाह फरमांदा मैं भी ओदी हालत नहीं बदलदा। गिरामी कदर हजरात साडी अज शिकस्त दी वजह की है, मुसलमान कसीर होने के बावजूद कलील ते किल्लत वाले लोगों को क्यों पिस रहे आए। अगर असी मादी के अंदर देखिए
سلطنت عثمانیہ خلافت عثمانیہ اے مسلمان جن نے تین برے اعظم تے دنیا تے حکومت کیتی 600 سال تک 800 سال تک اس مسلمان نے اسپین دے اوتے حکومت کیتی پھر او کیڑا دور آیا کہ آئی مسلمان جدی اتنی بڑی سلطنت دے سورج نو غروب کر دیتا گیا اگر اسی ماضی قریب دے اندر چلے جائیے تے پاکستان دے دو ٹکڑے کر دیتے گئے ایک بنگلہ دیش بنا دیتا گیا مشرقی تے مغربی پاکستان نو دو تقسیم کر کے تے دو سلطنت علیحدہ کر دیتی گئیاں آج اسی اگر دیکھیے عراق افغانستان دے اتے غیرن دا تسلط آ گیا وجہ کی ہے تیل دے کوئے ساڑے کول ایٹم بم ساڑے کول سونے دے پہاڑ مسلمانہ دے کول اسلحہ مسلمانہ دے کول ڈیڑھ عرب دی تعداد مسلمانہ دے کول اتنے زیادہ مسلمانہ دے ساٹھ تقریباً ممالک پوری دنیا دے اندر مسلمانہ دے پھر کی وجہ ہے مسلمان کس کیوں رہے ہیں کیوں تھوڑے یہ کافر مسلمانوں نے ذلیل تے رسوا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اج چند مسلمان فلسطین دے اندر اتنے ڈیڑھ ارب مسلمانوں نے آواز دے کے پکار رہے ہیں تسی بھی دیکھ رہے میں بھی دیکھ رہے ہیں فیس بک دے ہوتے میڈیا دے ہوتے عالمی میڈیا دے وہ بچیاں دی جڑی حالت فلسطین دے مسلمانہ دی دکھائی جا رہی انہا بچیاں دا رونا انہا نوجوان بچیاں دا رونا انہا مسلمان بیٹیاں دا رونا انہا نوجوان دا جیاں چیخاں عمارتان دی تباہی شہر غزہ دا سارے دا سارا ملبے دا ڈھیر بن جانا کہ مسلمانہ دی غیرت نو آج پکار رہی ہے اور میں صرف حکمرانہ نو نہیں میں ملت اسلامیہ دے ہر فرد نال مخاطبہ ہر اس ملت اسلامیہ دے ہر فرد مجاہد اسی سارے محمد سپاہیاں مگر میں حکمرانہ تک بھی اور عالم اسلام دے حکمرانہ تک پیغام پہنچانا کہنچانا وہ کیڑی غلطی ہوگی ساڑے کونوں اسی کیوں فسرے ہیں کون ہیں دے والی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1500 سال پہلے ایدی پیشن گوئی فرما دیتی فرما قرب قیامت اندر میرے نبی نے ارشاد فرما صحابہ او دور آوے گا کہ سارا کفر عالم کفر مسلمانہ نو اینج پہ جائے ویسا جی میں بھیڑ نو بھیڑیا پہ جاندے جی میں بکری نو بگیار پہ جاندے اور عربی دا مقول ہے نا الکفر ملت الواحدہ جیڑا کفر ہے او ملت واحد ہے کفر ہمیشہ کٹھا ہو جاندہ ہے او یہودی ہوئے عیسائی ہوئے او یہود ہوئے او ہنود ہوئے او کسے بھی مذہب دے نہ تعلق رکھ دوئے کسے بھی عقیدے نہ تعلق رکھ دوئے جدو مسلمانہ دے خلاف ہوئے گا او ملت واحد بن جاندے نے او یہ کٹھے ہو جاندے نے الکفر ملت واحد کفر ملت واحد ہے تے مسلمان بھی ملت واحد سی پر میرے نبی نے ارشاد فرما 1500 سال پہلے فرمایا کہ دور آوے گا مسلمانہ نو کفر پہ جاوے گا جویں بھیڑ نو بھیڑ یا پہ جاندے صحابہ نے عرض کی تھی یا رسول اللہ حیرت دی جائے کیا اسی ویلے اسی استعداد جو تھوڑی ہوں گے کلیل ہوں گے میرے نبی فرمایا تعداد بھی بہت زیادہ ہوئے گی ایس ویلے دنیا دا تقریباً عد کہہ لو وہ کہ مسلمانہ دے الحمدللہ تے عدی دنیا سارے مذہب آلے عدی تے عدی مسلمان ڈیڑھ عرب مسلمان دنیا تے زمین تے ڈیڑھ عرب تو زیادہ باس رہے ہیں میرے نبی نے فرمایا تعداد بھی تھوڑی نہیں ہوئے گی صحابہ نے عرض کی تھی یا رسول اللہ غربت آ جائے گی فرمایا نہیں غریب بھی نہیں ہوں گے آج تیل دے کومے سونے دے پہاڑ مسلمانہ دی اپنی ملکیت ہے دنیا دے امیر ترین شہنشاہ عرب دے اندر جا کے دیکھ لو مسلمان نے
मेरे नबी ने फरमा दौलत भी थोड़ी नहीं होगी। अर्ज की थी या रसूल अल्लाह, उस बीमारी दा मेरे नबी ने तशखीस फरमा ली, उस बीमारी दी मेरे नबी ने फरमाया मुसलमानों नु वहन हो जाएगा, वहन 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 वहन। सहाबा ने अर्ज की थी या रसूल अल्लाह वहन की तवज्जो है भाई, मैं बीमारी भी दसन लगा ते इलाज भी दसन लगा कुरान ते हदीस दे मुताबिक। मेरे आका ने फरमाया मुसलमानों नु वहन वहन दी बीमारी लग जाएगी। अर्ज की थी या रसूल अल्लाह वहन किए, मेरे आका ले सलातो सलाम ने फरमाया के मौत दा खौफ, मुसलमान मौत तो डर जाएगा। और जिद कुल कदे मौत डरदी सी, मुसलमान मौत तो डरेगा। कौन है दिवाली ने दूसरी वजह बयान फरमाई, फरमा मुसलमान असल च दुनियादार हो जाएगा, उन्हें दुनिया नाल प्यार हो जाएगा। मुसलमान के साहिब ईमान जिद को दुनिया दुल्हन की तरह सज के आई ते उन्हें ठोकर मार के आख्या के ना ना मैं पहले ही विकया होया। मेरे नबी ने फरमाया कि ईमान वाले मुसलमान दुनियादार हो जावनगे। सैयद आलम ने फरमाया ना मौत दा खौफ होवेगा। ओ साहिब ईमान जिन्हों रब ने पैगाम दिता सी वला तकुलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहया वलाकिन ला तशुरून, जिन्हों रब ने फरमाया सी तो मेरी राह च मर के वेख तेन ओ जिंदगी देवांगा जड़ी कदे खत्म ही ना होवेगी। ओ मुसलमान मौत तो डर जाएगा। आज कुफर की चाल है, कुफर ने सानू आई ते दसया यहूद ते हनूद ने। अलामा इकबाल ने बहुत देर पहले साड़ी नबज से हाथ रख के सानू बीमारी दसी सी कि कुफर ते यहूद ते हनूद ते चांदे ने कि आ जेड़ा मुसलमान मौत तो नहीं ना डरदा, इदा इक्को ही इलाज है कि रूह मुहम्मद इसके जिस्म से निकाल दो, इदे जिस्म चो रूह मुहम्मद ही निकाल लो, इदे जिस्म चो इश्क मुहम्मद निकाल लो, इन मौत दा खौफ दियो, इदे सीने दे अंदर दुनिया दी मोहब्बत डाल दियो। नौजवानों आज साड़ी मिल्लत नु टिकटॉक ते लगा दिता गया, मेरी मिल्लत दे नौजवान बेटी ते बेटे नु टिकटॉक ते लगा दिता गया। कोई भी यूट्यूब दी तुसी इस्लामी वीडियो भी खोल के देख लो ते पहले बच्ची को बच्चा आके पैगाम देवेगा कि पहले टिकटॉक ते मेनू लाइक करो, मेनू पैसे भेजो, पहले मेरी वीडियोस देखो, मेरी फहासी देखो। मिल्लत नु केड़े पासे लगा दिता गया, इत्ते ओ कौम सी जिन्हें सारी कायनात दी रहबरी ते रहनुमाई करनी सी। कदे बुजुर्गां नू याद होवे कि गाना गाण वाले नू मिरासी ते भंड किया जांदा सी, भांड किया जांदा सी। मिरासी गाना गाण वाले लोग इज्जतदार लोगों के बराबर नहीं सन बैठते, जमीन से बैठते सन। अज उन्हें गाना गाने वाले नू इन्नी इज्जत ते मर्तबा दे दिता गया कि उन्हें गुलूकार दा उन्हें फनकार दा नाम दे के ओ प्रोटोकॉल दिता जा रहा, जेड़ा आलमे दीन नू भी नहीं दिता जा रहा, उलमा नू जलील किया जा रहा, गाना गाने वाले नू फनकार कह के प्रोटोकॉल मीडिया ते भी दिता जा रहा, और जेड़ा इस्लाम की गल करे उन्हों मीडिया ते जलील किया जा रहा। इकबाल ने फरमाया सी ये फाका कश जो मौत से डरता नहीं कभी, रूह मुहम्मद इसके जिस्म से निकाल दो। आज जेड़ा पखे पेट 313 साल बदर दे मैदान च बोलिया जैसो बोलिया जैसो बोलिया जैसो, मैं तुहाड़े ज़मीर नूं झंझोड़न लगा ईमान वालियो, मैं तुहानूं तुहाड़ी तारीख याद करान लगा, तुसी कौन सो ते तुसी की बन गए हो। 313 पेट ते पत्थर बदे ते हजार दा मुकाबला कीता, ओ मुसलमान जेड़ा तादाद च 3000 ते 2 लख दा मुकाबला, तादाद च 3000 ते मुकाबला 2 लख दे नाल ते फिर भी फतह लेके आवे क्यों? पेट ते पत्थर फाका कशी तलवार टूटी, खजूर दियां टहनियां दे नाल लड़न आ गए क्यों?
इकबाल ने फरमाया ये फाका कश जो मौत से डरता नहीं कभी रूह मोहम्मद इसके जिस्म से निकाल दो। अल्लाह फरमाया मैं तेरी हालत नहीं बदलनी तो नमाज़ें जितनियां पढ़नियां पढ़ ले। मोहम्मद की कुफर तेरी दाढ़ी को नहीं डरदा तू दाढ़ी एक मुट्ठी की बजाय दो मुट्ठियां रख ले उन फर्क नहीं पैदा तो सारी रात नमाज पढ़ कुफर नु डर नहीं लगदा जितने मर्दी हज करके आ कुफर तेनु नहीं रोकेगा तो सारी जिंदगी खैरात कर कुफर नहीं रोकेगा। यूरोप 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 स्पेन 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 अमेरिका तुसी ओना दे गिरजाघर ते ओना दे माबद खरीद के इबादत खाने खरीद को ते मस्जिद तमीर करो तो अनु काफिर नहीं रोकेगा तुसी तस्बीहां पढ़ो काफिर नहीं रोकेगा क्योंकि कुफर ना तो हाडी दाढ़ी कोलो डरदा है काफिर नो ना तेरी नमाज नाल गरज है ना ओ तेरी तस्बीह कोलो डरदा है ना ओ तेरे सजदियां ते ते मेहराब दे मथे दे मेहराब कोलो डरदा है कुफर डरदा किदे कोलो है ओ तेरे इश्क रसूल तो डरदा है जब तेरे हाथ च तलवार आ जाती है कुफर फिर लड़ से जाता है कुफर ओदो डरता है जब तेरी ईमान की गैरत जिंदा हो जाती है जब तेनो मुसलमान तेरा माजी याद कराया जाता ना तू कौन होता है तू की बना दिता गया है फिर कुफर नो डर लगता है किधर मिल्लत इस्लामिया का नौजवान सलाहुद्दीन अयूबी ते मुहम्मद बिन कासिम ना बन जावे सानू पैगाम दिता जा रहा नहीं नहीं इस्लाम तलवार नाल नहीं सी फैलिया इस्लाम अखलाक नाल फैलिया सी मैं ये तस्लीम करना कि इस्लाम सिर्फ तलवार नाल नहीं अखलाक नाल भी फैलिया है मगर असी तलवार तो इनकार ते नहीं ना कर सकते को इस्लाम दे पांच जोज नमाज कलमा रोजा हज जकात ते पंजवां ते सारा कुछ हो गया ते छेवां ते जिहाद है ना कुरान च जिहादियां इतनी सैकड़ों आयात किवें निकाल देवोगे नौजवानों फलस्तीन फतह करने वाले सलाहुद्दीन अयूबी दा कौल बड़ा मशहूर है उन्हें आख्या सी मैनू नहीं पता कि इस्लाम तलवार नाल फैलिया के अखलाक नाल फैलिया है हाँ मैनू ए जरूर पता है कि इस्लाम दी जद भी हिफाजत होनी है तलवार दे नाल ही होनी है हिफाजत तलवार नाल ही होवेगी ए नहीं पता कि इस्लाम अखलाक नाल फैलिया के तलवार नाल मगर हिफाजत तलवार नाल होवेगी कुफर तेरी तलवार को डरता है कुफर डरता तेरे मुजाहिद को ओ तेरे मुमताज कादरी को डरता है ओ डरता है तेरे आमिर चीमा शहीद को ओ डरता 313 को ओ डरता उन 313 ते उन 3000 को जेड 200000 दा मुकाबला करदे सन ओ डरता महमूद कदरवी को ओ टीपू सुल्तान को डरता है ओ डरता हजरत अमर बिन आस को लो और डरता है हजरत खालिद बिन वलीद को लो कुफर तेरी नमाज तेरी दाढ़ी तो नहीं डरदा और जदो भी डरे आए ओ मोहम्मद बिन कासिम को डरे आए और डरता तेरी तलवार को लो कि किधर मुसलमान ने जब फिर तलवार पकड़ ली फिर इकट्ठे हो गए तो फिर ए शेर ए भेड़ दी तरह आगे लगा लेंदा ना कुफर नु कुफर दे अंदर इतनी जुर्रत नहीं तुहाडा मुकाबला कर सके तुसी ओ मुसलमान हो मगर फर्क की है वजह की है असि अज बिखर गए हां साडे च इत्तेहाद खत्म हो गया असि बर आजमा दे उते हुकूमत करने वाले असि एक ते बेअमल हो गए साडे सीने च खुदा दा खौफ निकल गया मेरे नबी दी बारगाह च जदों आए ना ते कोई काला आज तुसा सुभान अल्लाह नहीं बोलनी मैनूं पता है मैं एक शेर पढ़िया तुसा वल सुभान अल्लाह करनी मैं सुनावांगा पर मैं अपना दर्द दिल ते बयान कर लवां मेरा सीना पिस रहा बड़े हफ्ते आंदा फलस्तीन दी जड़ी हालत वेख रहा मुसलमाना दी जड़ी हालत वेख रहा ते मैं जदों अपनी तारीख पढ़ना ना फिर मेरा दिल खून दे आंसू रोंदा है असी की साते असी की हो गए सानू की बना दिता गया मेरे नबी दी जदों बारगाह आई ना ते सलमान फारसी सी
सलमान फारस दे रहने वाला, सोहेब रूमी सी, बिलाल हबशी सी, अदास नैनवाई सी, अबुजर गफारी सी, तुफैल दोस कबीले दा दोसी सी, यार आदि हातम ताई दा बेटा ओ ताई कबीले दा सी, मेरे नबी दी बारगाह जदू आए ते जम्माद अजदी कबीले दा सी, सुराका जासमी कबीले दा सी, कोई अरबी सी, कोई अजमी सी, को रूमी सी, को शामी सी, को मिस्री सी, यार कोई हबशी सी, को रूमी सी, कोई ईरानी सी, पर है भाई सी। ते भाई इंज दा सी, इन्ना मल मोमिनून इखवा, फरमा मोमिन भाई भाई है, मोमिन ओ पावे मिस्र दा होवे, पावे फलस्तीन दा होवे, पावे इराक दा होवे, पावे अफगानिस्तान दा होवे, पावे मिस्र दा पिसाया मुसलमान होवे, ओ पावे तुर्की दा मुसलमान होवे, मेरे नबी ने उसूल दे दिता, फरमा इन्ना मल मोमिनून इखवा, ओ इंज दे भाई भाई सन, हन ते काले गोरे रूमी ईरानी शामी मिस्री, ओ हन ते अलादा अलादा इलाके आंदे, पर जदों पानी दा एक प्याला हुंदा ते प्यासे सत हुंदे ने ना ते सारे मर जांदे ने, पानी नहीं पींदे कि मेरा भाई पी लवे। ओ एक सिरी आ जांदी है ना जदों सदके दी बकरे दी सिरी मदीना ते जवाब विच ते मोहल्ले ते 10 घर हुंदे ने ते 10ਾਂ ਚ ਘੁੰਮ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਘਰ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਏ। ਉਹ ਇੰਜ ਦੇ ਭਾਈ ਭਾਈ ਨੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਤੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਇੰਜੋ ਇਕੱਠੇ ਸਨ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਚ ਉਸੂਲ ਦਿੱਤਾ, ਪੜਾ ਕੁਰਾਨ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, मैं पहले बीमारी अर्ज कर लवा फिर इलाज आखिर अर्ज करांगा ना, पहले मैं तशखीस कर लवा, हकीम दा काम हुंदा तबीब दा काम हुंदा पहले बीमारी दी तशखीस कर दे फिर तजवीज कर दे। तशखीस की है, साडा इत्तेहाद तोड़ दिता गया, अंग्रेज ने एक असूल बनाया सी बड़े सगीर दे अंदर के डिवाइड एंड रूल, इन्हां नूं अलग अलग करो, लड़ाओ ते इन्हां ते हुकूमत करो। आज भी साडे ते ओही असूल है, सानू तुर्की शामी इराकी फलस्तीनी कश्मीरी हिजाजी अजमी अरबी अलग अलग कर दिता गया, साडी शनाख्त मुसलमान खत्म करके सानू कौमियत वतनियत ते सानू लिसानियत दे अंदर जिदे सीने च मेरी गल उतर रही है, ओ बोले सुभान अल्लाह, जनों लगता है कि मैं तशखीस ठीक कर रहा बीमारी दी, ओ बोले सुभान अल्लाह, और मैं आप नहीं कर रहा, मैं कुरान ते हदीस चो कर गया, 1500 साल पहले मेरे नबी ने तशखीस कर दी थी, सानू सिर्फ इलाज करन दी लोड़े, दवाई कमली वाले दस गए ने, असा बस दवाई लेनी है, तशखीस भी हो चुकी है, कुरान च तजवीज भी कर दी गई, मैं बस ओदी निशानदेही करन लगा, अगर असी अज दवा इस्तेमाल कर लईए ते अज भी गालिब असी हां, वा अंतुमुल आलूना इन कुंतुम मोमिनीन, अल्लाह फरमांदा गालिब तुसी आओगे, बस मोमिन ते बनो। अल्लाह ने इरशाद फरमाया अतीउल्लाह व रसूलहु, फरमाया अत्यायत करो अल्लाह ते रसूल दी, वला तनाज़ाऊ, लड़ो ना, लड़ो ना, लड़ो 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 लड़ो, आज की हो रहे, हिजाद वाले मिस्र ते हमला कर रहे, ईरान वाले सऊदी अरब दे दुश्मन, सऊदी अरब वाले ईरान दे दुश्मन, तुर्की वाले किसे दे दुश्मन, ते कोई तुर्कियां दा दुश्मन, फलस्तीन च मुसलमान किसे आते कश्मीर दे अंदर मावा रो रही हैं, किसे ते कान ते जू भी नहीं रेकदी, मेरी मिल्लत दा नौजवान होंदा ना कदे मोहम्मद बिन कासिम, ते मोहम्मद बिन कासिम हिजाजी सी, अरब दा रहण वाला सी, ते बेटी दी इज्जत लुटी गई सी आ साडे सिंध दे अंदर बड़े सगीर दे अंदर, ते बेटी ने किसे जांदे राई नु पैगाम भेजा सी जे तेरा अरब चो गुजर होवे ना उथे दे किसे मुसलमान हुक्मरान नु दसी कि अजम दे अंदर एक बेटी दी इज्जत लुटी जा रही है, ते मोहम्मद बिन कासिम 17 साल दा नौजवान अरब चो टुरिया सी एक बेटी दी इज्जत बचाने वास्ते, अजम दे अंदर आया,
जे कोई होवे आज भी मोहम्मद बिन कासिम वर्गा आज रात नो नौजवान सावन लगे आ टिकटॉक ते यूट्यूब ते फेसबुक ते वीडियो देख के ते सो जांदा है ते फलस्तीन दी हालत देख के कहंदा बहुत बुरा हो रहा है बहुत गलत हो रहा है अगली वीडियो तो इंडिया दा गाना सुने तेनो भूल जाए के मेरी मुसलमान बेटी क्योंकि तू इंडिया का गाना सुन लिया ना तेरे कन्ना ते तेरी अखां नु लज्जत दे दी गई तेरा ज़मीर मार दिया गया अल्लाह ने इरशाद फरमाया अतीउ अल्लाह व रसूलहु वला तनाज़ा इताअत करो रब ते रसूल दी ते लड़ो ना आगे रब ने इरशाद फरमाया फतफशलू अल्लाह ने इरशाद फरमाया बिखरो भी ना होवेगा की वतज़हबा रीहुकुम अल्लाह फरमांदा जे तुसी होगे ना बिखर गए ते रब फरमांदा मैं तुहाडी हवा बिगाड़ के रख देवांगा अज में साडी अज हवा नहीं बिगड़ गई अज मुसलमानां दी हवा नहीं बिगड़ गई है को साडा पुरसाने हाल है को साडा हाल पुछण वाला अल्लाह फरमांदा वसबिरु सबर करो इन अल्लाह मा साबिरीन अल्लाह सबर करने वाले दे नाल है एते पैगाम हो गया ना फलस्तीन दे मुसलमाना वास्ते के वसबिरु पर तेरे मेरे वास्ते की हुक्म है तुसी सुभान अल्लाह बोल दे नहीं मैं की तकरीर करा अल्लाह ने इरशाद फरमाया के तुसी लड़ो ना वला तनाज़ाउ फतफशलु जो मजदूर मजदूरी कर मिस्त्री जो मकान बनाव लगता है ना इधर इट लैके आ उधर रेत लैके आधर सीमेंट लैके आता है सीमेंट के नाल इटा जोड़ता अलग अलग चीजा जोड़ के कट्ठा मकान बना देता है जरा इतिहाद है ना ये सीमेंट है अलग-अलग चीजा नु एक करके ते एक मकान बना देता है। ये समकान इस मस्जिद के अंदर इट्टा भी लगी है ने रेत भी लगी है सरिया भी लगी है सीमेंट ने। उस सीमेंट इत्तेहाद है। कोई अरबी कोई अजमी कोई काला कोई गोरा कोई गरीब कोई अमीर जे कदे मुसलमान नु इत्तेहाद सीमेंट लग जाए ना सूरज दिया किरणा अलग अलग बिखर के दुनिया ते रोशनी दे रही ना ते एक तिनका भी नहीं सड़दा ते जे तुसा कदे वेख्या होवे अपने बचपन चो मोटा जिहा शीशा हुंदा सी ओ जिहदे नाल सूरज दिया छावां नु कट्ठियां करके ते असी कागज़ ते डालदे सां ते कागज़ सड़ जांदा सी है ना पता चलिया जो कट्ठे हो जाइए ना जो इत्तेहाद हो जाए साड़ी बीमारी ये भी है कि सानू एक ते दुनियादार कर दिता गया सानू गाने ते लगा दिता गया सानू बद अमल कर दिता गया साडा इत्तेहाद तोड़ दिता गया सानू बखेर दिता गया सानू जिस्मानी नहीं सानू रूहानी बीमारियां लगा दिता गया ਸਾਡੇ ਜਿਸਮਾਂ ਚ ਰੂਹ ਮੁਹੰਮਦ ਨਿਕਾਲ ਲਈ ਗਈ ਇਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਨਿਕਾਲ ਲਿਆ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇੱਕ ਇਮਾਰਤ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਨਾ ਆਪਣੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਉਂਗਲੀਆਂ ਡਾਲ ਕੇ ਦੋਨੋਂ ਹੱਥਾਂ ਦੀਆਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਡਾਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਇੱਟ ਦੂਸਰੀ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇੰਜ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਦਾ ਹੈ अज कोई जितनी मर्जी अरबी जुबान बोल लेना ते लोग कहते मौलवी है थोड़ी जी इंग्लिश का जुमला बोले तो लोग कहते बहुत पढ़िया लिखिया बंदा आते साड़ी इलम दा म्यार हो गया जेड़ा इंग्लिश बोल लवे ओ इलम वाला है जेड़ा अरबी बोले ओ मौलवी है ओ आलिम नहीं ओ इलम वाला नहीं ना ओ मौलवी है असा अपने म्यार तब्दील कर दिते साड़े म्यार बदल दिते गए साड़ी जुबान अलग कर दी गई साड़े वतन अलग कर दिते गए
नौजवानों के अंदर एक और भी बीमारी है, वो भी अर्ज करा कदे हुक्मरान होंदे सन इज्जत वाले ते गैरत वाले, आज हुक्मराना दी गैरत ईमान ही खत्म हो गई, मगर ये भी कसूर साडा ना। हजाज बिन यूसुफ कितना जालिम इंसान थी कि एक लख मुसलमान बेगुनाह मुसलमानों ने अपने हाथ दी तलवार नाल कत्ल किया, जड़ी ओदे हाथ दी तलवार सी, एक लख मुसलमान बेगुनाह ने शहीद किया, ते जड़े उन्हें करवाए होवणगे ओ कितने होवणगे। इतना जालिम बादशाह हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने फरमाया सी कि अगर सारी उम्मत अपने अपने मुनाफिक अलहदा करके इकट्ठे कर लैन कि असी बस एक हजाज बिन यूसुफ अलहदा कर लीए तो साडा एक मुनाफिक सारी उम्मत के मुनाफिका नालों बारा होगा। ओ हजाज बिन यूसुफ जिदे दौर के अंदर दुनिया लड़ के रह गई, एक दिन मिंबर से जुमा का खुतबा देवन वास्ते बैठा ते किसी ने मिंबर के उत्ते पर्ची लेके रखी। हजाज बिन यूसुफ जो मेंबर ते बैठा थे उन्हें पर्ची खोल के पढ़ी ते पर्ची के ऊपर लिखा सी तू भी बादशाह है, तू भी खलीफा है, ते हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु भी खलीफा है, ओना ते अदल ते इंसाफ दे नाल अपनी हुकूमत चलाई, तू जुल्म दे नाल चला रहे तू नहीं अदल ते इंसाफ नाल हुकूमत कर सकदा। हजाज बिन यूसुफ ने जदों रुका पढ़िया जदों ओ पर्ची पढ़ी ते उन्हें एक जवाब दिता, कहन लगा ऐ मैनू उमरे फारूक दी मिसालां देण वालिया, जदों खलीफा उमर सी ना उदों अवाम अबू हुरैरा वर्गी सी, तुसी अबू हुरैरा वर्गे बन जाओ ते मैं उमरे फारूक वर्गा बन जाना। जिस तरह की कौम होगी उस तरह के उन्होंने उत्ते हुक्मरान मुसलत किए जावे, ये साडा भी कसूर है, साड़ी बद अमालियां के साडे उत्ते बद अमाल हुक्मरान मुसलत कर दिते गए। असी अगर अपना आप दुरुस्त कर लीए, अलामा इकबाल ने परमासी फिजाए बदर पैदा कर, नहीं बोले सुभान अल्लाह तू, फिजाए बदर पैदा कर, बदर वाली फिजा पे पैदा कर, ओ जड़ी मैदान बदर फिजाए बदर पैदा कर, फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से किता अंदर कितार, अब भी आज भी फरिश्ते कितार दर कितार आ सकते ने, पर तू बदर वाला मैदान ते बना, ओ मोमिन ते बन, मेरे तेरे सियालकोट दे कलंदर दे लाहौर दे दरवेश ने अरसाए दराद पहले आपने फरमाया सी आ तुझको बताऊं, मैं आ तुझको बताऊं तारीख उमम क्या है। इकबाल ने फरमाया आ मैं तेनु तारीख उमतां दी दसां कि उमतां दी तारीख की इको मिसरे ची सारा फलसफा बयान कर दिता। फरमाते ने आ तुझको बताऊं मैं तारीख उमम क्या है, शमशीर सना अव्वल ताऊस रुबाब आखिर। कहंदे ने जदों कोई उम्मत तरक्की कर दी है तो उहदे हाथ विच तलवार होंदी है, शमशीर सना अव्वल, उहदे इक हाथ विच तलवार ते इक हाथ विच नेज़ा होंदा है। अव्वल ए होंदा है कौमां दा उम्मतां दा उरूज इत्थों शुरू होंदा है ते आखिर की होंदा है। कहंदा जदों ज़वाल आउंदा ना उम्मतां ते उदों उहनां दीआं हत्थां दीआं तलवारां भी टुर जांदीआं ते उहनां दे हत्थां ते सेना ते नेज़े भी टुर जांदे ते हुंदा की है ता उस रुबाब आखिर उहनां दे हत्थां विच सरंगियां आ जांदीआं, साज़ आ जांदे ने, म्यूजिक आ जांदा है, डांस आ जांदा है, नाच आ जांदा है, गाने आ जांदे ने, फनकार ते गुलकार ते मेरासी आ जांदे ने उस कौम दे अंदर, उस कौम च बेहयाई आ जांदी है, फिर कौम ते ज़वाल आंदा है। ते जे अरूज वेखणा होवे शमशीर सना अव्वल ताऊस रुबाब आखिर, ये तेरा अव्वल शमशीर सी तलवार सी, आओ हुण मैं तुहानूं तुहाडा अव्वल भी दसां किवें होंदा सी, इलाज की है बीमारियां दा। काश तुसीं सुभान अल्लाह बोलो ते मैं तकरीर सुनावां। तरन्नुम लगांदे मैनूं 22 साल हो गए पर अज इंज नहीं सुन लैंदे यार, मैं देख सर पढ़िया करना के दीन नबी दा अज वांग यतीमा
रोवे ते कुरलावे जे होवे अज उमर प्यारा ते मैं रोंदे नो गल लावे नौजवानों अज मैं फलस्ती दी हालत दर्ज करन लगा मुसलमान का किबला वल जिदे वल चेहरा करके मदीने आने तक 18 महीने मेरे नबी मुंह करके सजदे करते रहे ओ शहर फलस्तीन जिनू शहर ओलंपिया किया जाता है जिनू नबिया का शहर किया जाता है जिथे नबिया दिया कबर मीदार फलस्तीन मस्जिद अकसा जिदे बारे अल्लाह ने कुरान च फरमाया फरमाया अल्लाह दी बारक फरमाया ओ मस्जिद इर्द गिर्द अल्लाह दिया रहमतां ते बरकतां हर मस्जिद के अंदर बरकतां उस मस्जिद के बाहर भी बरकतां ने अर्ज की अल्लाह हर मस्जिद के अंदर बरकतां ओदे बाहर क्यों बरकतां ने फरमाया क्योंकि बाहर नबियां दियां कबरां करीब हजरत मरियम ने हजरत ईसा अलैहि सलाम नु जन्म दिता ए ओ बैतुल मस्जिद ते मक्सेद मस्जिद अकसा किन्ने दीन आसमान ते आए हर आसमान ते आने वाले दीन दे अंदर एक बड़ा अजीब जिहा मुकाम सर यहूदियां दा भी किबला ईसाइयां दा भी किबला मुसलमानां दा भी किबला पर इहदे असल वारिस मुसलमान ने क्योंकि मुसलमान सारे नबियां नूं मनदे ने सारे नबियां दे वारिस ने यहूदी ईसाइयां नूं नहीं मनदे ईसाइयां नूं हजरत ईसा दे नौजवान हजरत ईसा नूं यहूदी नहीं मनदे ईसाई यहूदियां दे नबियां नूं नहीं मनदे मुसलमान यहूदियां दे नबियां नूं भी मनदे ईसाइयां दे ईसा नबी नूं भी मनदे पता चलिया नबियां दे असल वारिस ते मुसलमान ने मस्जिद अक्सा ते बैतुल मक़द्दस दे असल वारिस ते मुसलमान ने ओ मस्जिद अक्सा जिहदे अंदर हजरत दाऊद बैठ के दुत नौजवानों ज़बूर पढ़दे रहे जिहनूं सुलेमान अलैहि सलाम ने बनाया जिहदे विच ईसा अलैहि सलाम भी तशरीफ लगे आए किथे कमली वाले ने सारे नबियां नूं नमाज़ां भी पढ़ाईआं नौजवानों मैं किहड़ा रंग देवां अज मस्जिद अक्सा ओ फलस्तीन जिहड़ा नबियां दा शहर ओ कदा शहर तबाह कीता जा रिहा जिहड़ा सारे अदियान दा मरकज़ सी नौजवानों जिहड़ा साडा किबला आउंदा सी अज उस शहर नूं तबाह कर दिता गया अज मुसलमान बेटियां रो रहीआं अज अरब वाले तमाशा देख रहे अज मुसलमान तमाशाई बन के सिर्फ दुआवां करी जा रहे अज सिर्फ असी फेसबुक ते तस्वीरां वेखी जा रहे नौजवानों अज जरूरत है कोई उमरे फारूक दा गुलाम आ जाए कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी बन के आ जाए और मैं दसा ये ना समझे आज असी की कर सकने जो हजरत उमरे फारूक ने हजरत अमर बिन आस फलस्तीन के उत्ते कब्जा करने वास्ते भेजे आओ फतह करने वास्ते भेजे आओ ते नौजवानों चंद हजार का लश्कर लैके हजरत अमर बिन आस ने जो उस वेले ईसाइयां दा कब्जा फलस्तीन ते आपने उन्हां दे किले दा मुहासरा कर लिया पता चलिया उत्थे अरतून नां दा पहलवान है जिहड़ा ईसाइयां दा बड़ा वड्डा पहलवान है हजरत अमर बिन आस जिन्हां नूं सियासुल अरब किया जांदा है जिन्हां दी सियासत इतनी मशहूर है उन्हां नूं अरब दा सियासतदान किया जांदा है हजरत उमर फारूक ने उन्हां नूं भेजिया मदीने खबर आई उत्थे इक अरतून नां दा पहलवान है हजरत उमर फारूक मुस्कुरा पे ते आपने फरमाया मैं रूम दे अरतून दे सामने अरब दा अरतून कर
कर दिता है अमर बिन आस कर दिता है नौजवान ईसाइयों नु जेड़े वेले पिसपा कीता गया हजरत अमर बिन आस ने चंदादार साहब लेके हजरत खालिद बिन वलीद भी पहुंच गए हजरत साथ लश्कर भी पहुंच गया जेड़े वेले फलस्तीन नु फतह कीता गया नबी ने हुक्मरान ओ जेड़ा सारी सल्तनत दा हुक्मरान जेड़ा पूरे हिजाज मदर मुजलमत हजारे मुकद्दस दा हुक्मरान जेड़ा मिस्र दा हुक्मरान 27 लाख मुरब्बा मीर दा कल्ला वारिस हजरत उमर फारूक नु मदीने पैगाम आया के फलस्तीन दे ये ईसाई कहंदे ने असा बैतुल मुकद्दस दीयां चाबियां किसे फौजी नु नहीं देनियां असा हजरत उमर नु देनियां ने ते पैगाम गया लजपाला जला फलस्तीन आया जे आके बैतुल मुकद्दस दीयां चाबियां ले जाया जे नौजवान उमर मदीने उतरे पर कोई फौज लेके नहीं उतरे उमर एक गुलाम लेके एक ऊंटनी लेके मदीने उतर पे अरे फारूक जिन्हें फलस्तीन नु फतह कीता ओदे कोल मिसाइल भी नहीं एटम बम भी नहीं तादाद भी बड़ी नहीं नौजवान उमर मदीने जेड़ा कुर्ता पहन के टुरे ओनु खद्दर दे टांके लगे होए ने अपने गुलाम दे नाल एक ऊंटनी लेके फलस्तीन वल जा रहे नौजवानों कदे गुलाम नु ऊंटनी ते बिठांदे ने कदे आप पैदल टुरदे ने कदे आप ऊंटनी ते बैठदे ने ते गुलाम पाका ते मुआरा फड़ के टुर गए जदू फलस्तीन ते शाम आया नौजवानों ईसाइयां ने आप दे वास्ते सोने दे हार बना के रखे ने नाले चाबियां बैतुल मुकद्दस दियां रखियां ने मुसलमानां ने बार अर्ज कीती लजपाला सारा कपड़े चेंज कर लो रेशमी सूट पहन लो लजपाला अपने सिर ते को ताज पहन लो उस वेले उमर फारूक ने जेड़ा जवाब दिता अज दे हुक्मराना दे वास्ते ओ मथे दा जुमर बन गया उमर ने अपने पाटे कपड़िया वाल वेखिया फरमा जिन्ना दी इज्जत कपड़िया नाल ओ कपड़े पान साडी इज्जत इस्लाम नाल साडे कोल मौजूद है ए ना समझे आज ऐसी थोड़े आओ ये ना समझे आज ऐसी मुसलमान पाकिस्तान बसने आ फलस्तीन ते बड़ी दूर है असी की कर सकने आ मैं तेनो उमरे फारूक दी गल सुनावा वो भी मदीने बसदे सन फलस्तीन जाके फतह कीता बैतुल मुकद्दस दियां चाबियां लैन गए ईसाई पे सोचदे ने उमर जदों आवेगा बड़ा लश्कर लेके आवेगा फौजी लेके आवेगा बड़े करो फर दे नाल आवेगा पर वेखिया दो ही बंदे पे आउंदे ने एक ऊंट ते बैठा है एक ने मोहरा पकड़ियां ने ओ ईसाइयां ने पूछे उमर कौन है उन्हें आखिया मुसलमान नाग ना कहन लगे जेड़ा ऊंटनी ते बैठा है ओ गुलाम है जिन्हें बागा फड़ियां ने ओ उमर जिन्हें बागा फड़ियां उमर जिन्हों अपने मुसलमान होते ना दे उच्चा बोले सुभान अल्लाह मेरे नबी दा हर मुसलमान मुजाहिद उच्चा बोले सुभान अल्लाह हजरत उमर फारूक फलस्तीन पहुंचे नौजवान जेड़े वेले बैतुल मुकद्दस दियां चाबियां देन लगे ईसाइयां दे पादरी आप दे वास्ते सोने दा हार बनाए सोने दा हार पान लगा कहन लगा जी साडे वालों तोहफा है उसा साडा मुल्क फतह कीता है हजरत उमर फारूक ने सोने दा हार पकड़ के छटिया फरमाया मैं सोने दे हार की करने ने मेरे वास्ते मोहम्मद दी गुलामी दा पटा ही बड़ा उच्चा बोले अजय सुभान अल्लाह जिन्ना फलस्तीन फतह कीता सी ओ कोई सोने चांदी दे ढेर लेके ते नहीं सन गए ओ ते फटे पुराने कपड़ियां च गए सन
कफन बन लो मुसलमानों तुसे भी अपने सरां ते हर मुसलमान मुजाहिद बन जाए अपने सीने चो मौत दा खौफ ते दुनिया दी मोहब्बत निकाल दियो रब्बे काबा दी कसम है व अंतुमुल आलून कामयाब तुसी ही होवोगे सुभान अल्लाह दो बीमारियां निकाल दियो दुनिया दी मोहब्बत ते मौत दा खौफ निकाल दियो नहीं मौत मोहम्मद आशिकां नू जिन्ना सच कीते सदा रहन जीते सुभान अल्लाह नहीं मौत मोहम्मद आशिकां नू जाओ भला बाबे मुल्क शाह वली दरबार ते जाओ दाता पिया जाओ दर इमाम अली उल हक जाओ चूरा शरीफ जाओ जाके अलीपुर सैयदा वेख लो तुहानू पता चल जाएगा नहीं मौत मोहम्मद आशिकां नू जिन्ना सच कीते सदा रहन जीते नहीं मौत मोहम्मद आशिकां नू मोमिन मौत तो नहीं डरता अपने सरा ते कफन बन के मुजाहिद बन जाओ तुसी भी हुक्मराना दे नाम भी पैगाम देना चाहिए एक दो दिन सारे मिल्लत इस्लामिया दे हुक्मराना दे नाम नौजवानों साडे हुक्मरान किवें दे होंदे सन ओ जिन्ना फलस्तीन पहली बार फतह कीता सी ना ओ फटे पुराने कपड़े च गए सन उन्हां पेट ते पत्थर बंधे होए सन ओ बड़े मिसाइल लेके नहीं सन गए ओ एटम बम लेके ते नहीं सन गए ਉਹਨਾਂ ਇਰਾਨ ਦੇ ਕਿਸਰਾ ਤੇ ਰੋਮ ਦੇ ਕੈਸਰ ਦੀਆਂ ਸਲਤਨਤ ਨੂੰ ਉਲਟ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਫਟੇ ਪੁਰਾਣੇ ਕੱਪੜੇ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਨੇ ਕਿਸਰਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਦੋਂ ਆਲਮੀ ਤੱਕ ਸੀ ਨਾ ਜਦੋਂ ਉਹ ਸੁਪਰ ਪਾਵਰ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਅਮਰੀਕਾ ਹੈ ਇੰਜ ਇਰਾਨ ਸੀ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਦੇ ਦੌਰ 3 ਖਰਬ ਦਿਨਾਰ ਇਰਾਨ ਤੋਂ ਮਦੀਨੇ ਪਹੁੰਚੇ ਸਨ ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਰਾਨ ਫਤਹ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿਤਨੇ 3 खरब दिनार आज एक दिनार 500 रुपए तो ज्यादा है ते जिथे 3 खरब दिनार हो आलमी ताकत सी ईरान ते हजरत उमर फारूक ने खत लिखा के किसरा नु फरमाया या ते साडी इतायत कर ते नहीं ते जंग लई तैयार हो जा उन्हें वेख्या जेड़ा खत लेके आया इहदे कपड़े भी फटे पुराने ते ए मैनू कह रहा किसरा नु के अपना मुल्क साडे हवाले कर दे किसरा दे इतना गरूर ते तकबर सी कि उन्हें आख्या इंज करो कि मेरे मुल्क दी रेत दी एक बोरी भर के नू दे दियो ते आख्या मदीने उन्हें खत लेके नाल भेजा उन्हें आख्या तो मेरा मुल्क लेना चाहना एक रेत दी ना एक बोरी रख लै हजरत उमर फारूक को जदों रेत दी बोरी पहुंची ना ते मुस्कुरा के ते हंस के फरमान लगे लो उन्हें अपनी जमीन आप ही साडे हवाले कर दी ओ वेखो अपनी धरती आप ही साडे हवाले कर दी जिन्होंने ईरान फतह किए सन जिन्होंने आलमी ताकतों को उलट के रखा सी मिजाइल वाले नहीं सन एटम बम लैके नहीं सन गए वह फटे पुराने कपड़ों में गए सन उन्हें 3-3 हजारों ने 2-2 लख के लश्कर नाल मुकाबले किए सन पर किए किवें ईमान की सी हजरत खालिद बिन वलीद ने एक बार एक किले का मुआसला किया तो वाह दिन गुजर गए तो फतह ना हो फतह नहीं हो रही आपने ख्याल आया कि क्यों नहीं पता हुई इन दिन तक कदे लग गई नहीं ख्याल आया कितने नबी पाक दी को सुन्नत ते नहीं पी छोट दी सोच सोच के फरमान लगे ओ हो बड़े दिन हो गए मसवाक नहीं कीती सारे इस्लाम दे लश्कर नु हुक्म दिता सारे इकट्ठे बह के मसवाक करो मुसलमान मसवाक कर रहे उधर अंदर ईसाइयों ने जब किले चो बाहर वेख्या ते ए पे मसवाक कर दे ईसाई किला छड़ के दौड़ के कहण लगे दंद तेज पे कर दे ने खान आ गए ने सुभान अल्लाह किला फतह हो गया नबी दी एक सुन्नत अमल करके महमूद गजनवी सुभान अल्लाह शेर पढ़ा फिर बोलोगे सुबह नहीं मैं शेर कदे गैर मियारी नहीं पढ़े अल्हम्दुलिल्लाह मैं टांगा चलाने वाले शायरों के कदे शेर नहीं पढ़े मैं शेर पढ़ना सूफी याद है सुभान अल्लाह मैं अल्लाह वाले दे शेर पढ़ना अल्हम्दुलिल्लाह मैं दे पैगाम देना चाहना है जिन्ने आप दी कीती गुलामी या रसूल अल्लाह मुसलमान जिथे भी वसदा पाकिस्तान का हर मुसलमान दे नाल रल के मेरे नाल पढ़िया जे है जिन्ने आप दी कीती गुलामी।
लड़ बलड़ बावे दी लोरी ते पालिया चुप रवे ते जिदी मां दसया ना मैं तेनु दुरूद दियां लोरियां ते पालिया ओ हाथ खड़ा करे जिथे भी बैठा बाहर या अंदर रल के मेरे नाल सारे पड़ो है जिन्ने आप दी कीती गुलामी या मैं नहीं पड़ा मैं तुहाडी आवाज सुननी है जिन्ने यार पता नहीं फलस्तीन तक आबाद जावे है जिन्ने आप दी कीती गुलामी मुसलमान पता ना लादा हो सकदा है सबान लादा हो सकदी है एदा अकीदा लादा हो सकदा है पर एक नारे ते असी कठे हां ओ नारा या रसूल अल्लाह यार सुनना दी गूंज पा फलस्तीन दे मुसलमानां नूं खबर हो जाए पाकिस्तान दा हर सुन्नी साडे नाल है हर ईमान वाला साडे नाल रल के पड़िया जे है जिन्ने आप दी कीती गुलामी पिया फरिश्ते ओस देंदे सलामी जिन्ना पहली बार फलस्तीन फतह किया ओ उमरे फारूक सन गल सुन के ताज्जुब विच आ जाओगे कोई किसी मुल्क नु फतह करे ते जड़ा मफतूह होवे ओने को जश्न कदे मनाया नहीं ना जब हजरत उमर फारूक ने फलस्तीन फतह किया ते फलस्तीनियों ने जश्न मनाया ते सुभान अल्लाह कहनी बंद सी मैं याद करा देवा हजरत उमर ने फलस्तीन नु जदों फतह किया हजरत अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला नु फलस्तीनिया ने जश्न मनाया ईसाइया ने जश्न मनाया उन्हें आख्या सानू एडा चंगा हुक्मरान मिलिया उदो हुक्मरान इंज दे होंदे सन जब हजरत सलाहुद्दीन अयूबी ने दूसरी बार फतह किया ना फलस्तीन आपने जो मस्जिद अक्सा आजाद कराया यहूदियों तो हजारा कुर्बानियां दे के उस वे तादाद को बहुत ज्यादा तो नहीं सी यार 10,000 का लश्कर सी किन्ना 10,000 का लश्कर मस्जिद अक्सा फलस्तीन फतह कर लिया एक बार फिर फतहा से फलस्तीन में आओ आने वाले आ एक बार फिर फलस्तीन फतहा से फलस्तीन में आ कि राह तकती है मस्जिद अक्सा तेरा नौजवानों महमूद गजनवी बादशाह ने जब सोमनाथ पे हमला किया ना तो हिंदुस्तान के सारे राजे ते महाराजे इकट्ठे हो गए ते इहदे कोल 10,000 यार असी तादाद ना लड़े कदू अकम मिन फियतिन कलीलतिन कलबत फियतिन कसीरतम बी इज़्निल्लाह अल्लाह फरमांदा कि अल्लाह दे हुक्म ना कदे कदे थोड़े बहुत ते गालिब आ जांदे ने असी ते है भी थोड़े नहीं हूं 1.5 अरब अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान महमूद गदनवी ने 10,000 मुसलमान लेके जो सोमनाथ का मंदिर फतह किया हिंदुस्तान के सारे राजे महाराजे सर पकड़ के बैठे सन ते आपने जदों गुरज पकड़ के ते ओ सोमनाथ दे मंदिर दे बुत तोड़न लगे ना ते राजे महाराजे अपनियां दौलतां ते खजाने लेके आ गए ते उन्होंने खजाने रख के आख्या साडा रब ना तोड़ उस वेले महमूद गदनवी बादशाह ने जिहड़ा जवाब दिता ना ओ अज तक इस्लाम दे मत्थे दा झूमर है आपने गुरज पकड़ के सारे तो वड्डे बुत दे पेट ते मार के ते फरमाया तारीख मैनू बुत फरोश ना आखे बुत शिकन लिखे तारीख च मैनू बुत वेचन वाला ना लिखा जावे मैनू बुत तोड़न वाला लिखा जावे महमूद गदनवी बादशाह ने जदों पेट ते मारिया ना बुत दे गुरज ते पेट फटिया ते अंदरों इतना खजाना निकलिया जिहड़ा गिन भी कोई नहीं सी सकदा पता चलिया जदों मोमिन होवे ईमान वाला होवे विखे ना साडे बादशाह ते इंज दे होंदे सन
शाहजहां बादशाह हिंदुस्तान दा तवज्जो है शाहजहां बादशाह ओ सिर्फ बादशाह नहीं सन होंदे वली भी होंदे मुगलिया दौर दा अजीम फरमा रवा शाहजहां ने जदों मस्जिद दिल्ली बनावन लगा ना जामिया मस्जिद दिल्ली अज में लाहौर जामिया मस्जिद बादशाही मस्जिद है इंज दिल्ली बहुत बड़ी एक मस्जिद है जिमें बादशाही मस्जिद के सामने किला ना इंज दिल्ली के अंदर भी बिल्कुल जामिया मस्जिद दिल्ली के सामने भी एक किला है मस्जिद दिल्ली की जो बुनियाद रख लगे ते सारे उलमा ते सूफिया ते औलिया ते बुजुर्ग ते पोशाका पहनन वाले लखां दा इज्तिमा ते पता लग्या बुनियाद किन्ने रखनी है नी किन्ने रखनी है पहली इट किन्ने रखनी है शाहजहां बादशाह ने ऐलान किया इट ओ रखे जिन्हें अज तक जदू दा बालिग होया है जिंदगी च जदू दी होश संभाली एक बार भी नमाज तहज्जुद नहीं छोड़ी रखे उलमा चुप औलिया चुप पोशाक वाले चुप दाड़ियां वाले चुप इल्मा वाले चुप लखां दे इत्तेमा ते सख्ता तारी हो गया कि पूरे लखां दे इत्तेमा च इक बंदा भी ऐसा नहीं जिन्हें बचपन तो लैके जदों दा होश संभालिया अज तक तहज्जुद दी नमाज ना छोड़ी होवे शाहजहां बादशाह अगे वध्या ते कहन लगा काम मैनू ही करना पैणा तहज्जुद नमाज नहीं छुट्टी आसन हुक्मरान नौजवान जामिया मस्जिद दिल्ली बन गई सामने बादशाह दा किला बनन लगा किले की बुनियाद रखन लगी तख्त बनान लगे ते बादशाह शाहजहां ने आखिया मेरा तख्त इंज दा बनाया जे जिथे मुसलमान नमाज पढ़ते ने जिथे उन्होंने चुटियां ने ओदे बराबर मेरा तख्त आवे जदों मैं तख्त बैठिया करा नमाजिया दियां चुटियां ते मेरा ताज बराबर होना चाहिए हिंदुस्तान दा फरमा रवाए वालिए हिंदुस्तान जदू ख्वाजा निजामुद्दीन दा विसाल होया जनाजा तैयार है करोड़ा लोग जनाजा पढ़ने आ गए वसीयत पढ़ी गई वसीयत च लिखिया सी मेरा जनाजा ओ पढ़ावे जिदे च शर्तां पाईयां जान एक ते उहने कदे तहज्जुद ना छोड़ी आवे जवान आया वे उन्हें कदे गैर महरम औरत नु ना वेख्या होवे नौजवानों वसीयत पड़ी गई भी खामोश रह गए आलिम भी खामोश रह गए बादशाह आदम शुरू पे आओ आके मुसल्ले दे खलो के जनाजा पढ़ा के कहन लगा पीर जी आप ते टुर गए हो जांदी वारी मेरा राल